बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ मिक्स पकोड़े की रेसिपी। मिक्स पकोड़े बड़े ही मज़े के बनते हैं, तो आइए चलते हैं, देखते हैं ये कैसे बनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने जी बड़े साइज़ के आलू लिए, उन्हें अच्छी तरह छील कर इस तरह हम रख कर उन्हें लंबा लंबा काट लेंगे। तीन तीन चार चार पीस रखेंगे और उन्हें इस तरह बारीक बारीक और लंबा लंबा काट लेंगे और एक बड़े बर्तन में शामिल कर लेंगे। ये देखें जी, माशाल्लाह हमने एक बड़ा बर्तन लिया, उसमें आलू लंबे लंबे काट कर वो रखे और उसके साथ ही हमने पालक जो है वो भी ली है। याद रखें, ये 3.5 किलो आलू हैं, 1 किलो पालक है। और बीच में हमने ये देखें आलू हमने डाले और पालक डाली और बीच में हमने इसमें थोड़ा सा ज़ीरा शामिल कर दिया। तो ये 3 चीज़ें थी जी। अब हम इस पे हरी मिर्च छोटी छोटी काट कर 5-7 पीस जो हैं वो हम शामिल करेंगे। साथ ही हमने जी खुश्क कुटा हुआ धनिया लिया, तकरीबन 20 ग्राम। 20 ग्राम हमने खुश्क कुटा हुआ धनिया जो है वो ऊपर शामिल कर दिया। साथ ही हम 15 ग्राम जो है वो पाउडर मिर्च जो है लाल वो शामिल करेंगे। ये है जी दड़ा मिर्च। दड़ा मिर्च भी हमने 15 ग्राम ली। ये है जी अजवाइन। अजवाइन भी हमने 15 ग्राम ले ली, वो भी शामिल कर दी। और साथ ही हमने जी 20 ग्राम अनारदाना शामिल कर दिया। नमक हस्बे ज़ायका लेना है, फिर भी हमने लिया है जी 15 से 20 ग्राम नमक। बड़े लाइट से मसाले हैं। तो ये हमने लिया जी ज़ीरा। ज़ीरा 10 ग्राम लिया है। माशाल्लाह बड़े लाइट से मसाले हैं और बड़ी ही प्यारी रेसिपी बनने जा रही है। कमर्शियल रेसिपी है, आप इसको अच्छी तरह तवज्जो से देखें। हमने सारी चीज़ों को जी आपस में मिक्स कर लिया है एक बड़ा बर्तन लेकर। इस रेसिपी को आपने पूरा देखना है। घर में आप इसी तरह बिल्कुल बनाएंगे पकोड़े तो बहुत मज़ा आएगा। मेहमानों के लिए बना सकते हैं, रोज़ा अफ्तारी के लिए बना सकते हैं, अपने लिए जब भी चाहें बना सकते हैं। तो आइए जी, अब हम इनके ऊपर शामिल करेंगे प्याज। तो प्याज हमने ले लेनी है 3 से 4, उनको इस तरह बारीक बारीक छोटा छोटा हमने काट लेना है। ये हमने काट लिया जी प्याज, और अब हम ये प्याज इन के ऊपर शामिल कर देंगे। ये देखें, और इसे अच्छी तरह हिला देंगे। माशाल्लाह जी, सारी चीज़ें हमने हिलाने के बाद अब हम इसमें बेसन ऐड करते हैं। और बेसन भी हमने तकरीबन 3 से 3.5 किलो लिया है। 3.5 किलो आलू थे और 3.5 किलो ही हमने बेसन लिया है और 1 किलो हमने पालक ली है। बेसन 3.5 किलो लिया, ऊपर हमने बेसन ऐड किया और फिर एक दफ़ा हम इसे प्याज को, आलू को, पालक को, बेसन को और जितने मसाला जात शामिल किए हैं सबको अच्छी तरह हम हिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करके फिर हम इसको अच्छी तरह हिलाते हैं ताकि पानी जो है वो आलू के साथ लग के हमारे जो मसाला जाते हैं वो अच्छी तरह मिक्स हो जाएं और ये हर चीज़ जो है परफेक्ट अपनी जगह पर हो जाए। ये देखें जी, माशाल्लाह पानी ऐड करने की वजह से हमारा जो मटेरियल था वो नरम हो गया और मसाले अच्छी तरह आलू के साथ लग गए, मसाले मिक्स हो गए। इस तरह हम इसको हाथ की मदद से करेंगे। अब जी हमने फ्लेम को कर दिया ऑन और कढ़ाई चूल्हे पर रख के ऑयल शामिल कर दिया। ऑयल को हम अब गर्म करेंगे और अच्छी तरह जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम पकौड़ा डालेंगे। तो एक आलू हमने डाल के चेक किया क्या हमारा ऑयल जो है वो गर्म है। तो माशाल्लाह जी हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम यहाँ से मटीरियल लेते हैं एक दाएं हाथ के साथ मटीरियल लेकर कढ़ाई के अंदर डालते जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह जी, इसी तरह हम मटीरियल लेते जाएंगे। कढ़ाई बड़ी है, बड़ा परागा निकलेगा इंशाल्लाह। तो इस तरह आपने जो है ये लेते जाना है मटीरियल और डालते जाना है। ऑयल हमारा बिल्कुल गर्म है। बड़ी ही मज़े की रेसिपी बनने वाली है, कमर्शियल रेसिपी है। आपने इसको पूरा देखना है, पूरा वॉच करना है वीडियो को, और ये बाद में आपने इसी तरह ट्राई करने हैं। इंशाल्लाह आपको ये पकोड़े खाने का बहुत ही मज़ा आएगा। इसको जी चम्मच की मदद से आपने थोड़ा थोड़ा हिलाते जाना है ताकि ये एक तरफ से जल ना जाए। इसकी साइड चेंज करते रहना है, थोड़ी थोड़ी देर बाद इन्हें हिलाते रहना है। जैसे ही थोड़े से ब्राउन होते हैं
तो हम ये निकाल लेंगे। माशाल्लाह जी, ये देखें पकोड़े हमारे ब्राउन हो गए हैं। आप अपने लिहाज से देख लें, अगर ज़्यादा ब्राउन करने हैं फिर भी, अगर कम ब्राउन रखने हैं तो फिर भी। हम इस तरह बनाते हैं। ये बिल्कुल दरमियाने ब्राउन है। एक बर्तन लिया और उसमें हमने ये शामिल कर दिए। ये देखें जी माशाल्लाह, पकोड़े हमारे बिल्कुल तैयार हैं। एक पहला परागा हमने निकाला है और एक बर्तन में डाल दिया है। माशाल्लाह, जिस तरह हमने पहला परागा निकाला है इसी तरह दूसरा, तीसरा, चौथा परागा भी निकालते जाना है। ये देखें, ये दूसरा परागा था, ये भी हम उसी तरह एक बड़े बर्तन में डाल देंगे। माशाल्लाह जी, पकोड़े हमारे बिल्कुल बन के तैयार हैं। हमारी वीडियो को पूरा वॉच करना है और इसी तरह घर में ट्राई करना है। अगर आप इसी तरह बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा। इफ्तारी में बना सकते हैं, सहरी में बना सकते हैं, मेहमानों के लिए बना सकते हैं, अपने लिए बना सकते हैं। हमारी वीडियो को पूरा वॉच करना है। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।